दोस्तों, यदि आपके बच्चे को सर्दी जुकाम बार बार होता है, उसको रनिंग नोज है, नाक बहती है या नाक ब्लॉक हो जाती है, ऐसे में आप अपने बच्चों को ये कोल्ड गोन सिरप जरूर पिलाएं। यह सिरप में उत्तम उत्तम आयुर्वेदिक औषधियां हैं। इसके अंदर तुलसी है, कटेरी है, सोमलता, मुलेठी, हंसराज, वासा, काली मिर्च, अदरक, सुंठी, पिपली, ऐसी ऐसी उत्तम औषधियां हैं जो आपके बच्चे के रनिंग नोज को ठीक करती हैं। उसकी सर्दी जुकाम में बच्चे को तुरंत आराम मिलता है। आपको कोई भी घरेलू उपाय करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यदि आप अपने बच्चे को ये टॉनिक देते हैं तो इससे तुरंत ही बच्चे को आराम मिलता है। आप ये टॉनिक हमारे यहाँ से मंगवा सकते हैं। व्हाट्सएप पर मैसेज करके आप डायरेक्ट ही हमारे यहाँ से ले सकते हैं। इस टॉनिक को पिलाने से बच्चे की बॉडी में जो कफ है वो बैलेंस होता है। इससे बच्चे को सर्दी खांसी में तुरंत आराम मिलता है। जय हिंद।